इमाम पाक अपनी सवारी दे कोल आ गए, आके खलोते मदीना पाक वल मुंह, ते सवारी ते सवार नहीं होंदे, पैन वोट विच खलो के कहंदी है वीरा सवार क्यों नहीं होंदा, आखिया पैना जद नाना मेरा जनू चले ते जिबरील बुराक थमाया, जद बाबा खैबर नू चले नबी पाक ने आप चढ़ाया, ए पैना ओन ते चढ़ावन वाला कोई नहीं, जदवार हुसैन दा आया, ओता फुरता बीबी सैनब आखे वे तू चढ़ अमड़ी दया जाया, वे तू चढ़ अमड़ी दया जाया। हजरात इमाम पाक जदू तैयार हो गए ते चलन लगे ने, सवारी तुरदी नहीं, इमाम कहंदे ने नी सवारी है ते वफाई करनी, अब्बास लैके गई है ते वापस नहीं आया, ओनू मुहम्मद लैके गई है वापस नहीं आया, कासिम लैके गई वापस नहीं आया, ए पुत्र अली अकबर लैके गई है वापस नहीं आया, हुण मेरी बारी है ते बेवफाई करनी है। हजरात सवारी बार बार वो जमीन वल तकदी है, वो परदे दिल वेखण वाले इमाम ने थले वेखिया, एक इमाम दी बेटी है जिदी उम्र 7 साल, जिदा नां सकीना है, हाथ जोड़े हुए आखिया सवारी है रुक जा अजे ना जाई, मैनू पता है मेरा चाचा लैके गई वापस नहीं आया, मेरा वीर लैके गई वापस नहीं आया, मेरे बाबे जाने वापस नहीं आना, वे थोड़ी देर रुक जाओ बाप नाल चंद गल्लां ते कर लैणगे। हजरात इमाम पाक रोंदे रोंदे सवारी तो थले आए, अपनी धी नूं जफ्फा मारिया, आखिया धीए इन अल्लाह मुअस्साबिरीन, मेरी धीए अल्लाह सबर करन वालिया नाल बच्चिए, सबर दा दामन नहीं छड्डणा, ते धी बोल के कहंदी है बाबला इक गल दा जवाब दे दे अप्पा जी, यतीम किन्नू कहंदे अजरात इमाम दियां चीखां निकल गईयां, इमाम रो के फरमाया नी बचिए इस लफज दा तैनू किन्ने दस्या, आखिया बाबला मैं खाने विचों गुजरदियां इशारे करदियां ने उधर वेख लो हुसैन दी यतीमणी आई है, बाबा दस दो यतीम किन्नू कहंदे, आका हुसैन फरमाया नी बचिए इंतजार कर थोड़ी देर तो बाद लोकी तेनू भी यतीम कह के पुकारणगे। हजरात इमाम पाक दी धी कहंदी है बाबला तुसीं तो चलो जदों शाम पै जांदी है मैं तुहाडे कोल आ जांदी हां, मैं सीने तो लोटनी हां ते नींद आ जांदी है, बाबा तुहाडे जाण तो बाद सकीना कित्थे सोई, इमाम ने सीने नाल ला के फरमाया बच्चिए सबर कर ले हुण फुफी दे कोल लेट जा, कहंदा जनाब ने फरमाया फिर जप मार जड़ी सत मारनियां और खली फौज मैदान ललकार दिए, ऐन वक्त ते कासदा ओयान मिलियो मुलाकात आखरी वार दी, ओ छेती तो किवें आया आंदा जनाब मदीने दा मुसाफिर, मैं वेखिया बाजार
ਵਿੱਚੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਰਿਹਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਹੋ ਇੱਕ ਬੱਚੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਚਾਚਾ ਕਿੱਧਰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਇਹ ਬਾਬਾ ਕਿੱਧਰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਮੈਂ ਵੀ ਗੁਜ਼ਰ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਇੱਕ ਬੱਚੀ ਪਰਦਾ ਕਰਕੇ ਆਈ ਹੈ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਚਾਚਾ ਕਿੱਧਰ ਦਾ ਮੁਸਾਫਿਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੱਚੀਏ ਮੈਂ ਕੂਫੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਚਾਚਾ ਤੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੀ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਰੁਕ ਜਾ ਅਜੇ ਨਾ ਜਾਈ ਉਹ ਬੀਬੀ ਦੌੜ ਕੇ ਅੰਦਰ ਗਈ ਹੈ ਇੱਕ ਰੁੱਕਾ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਈ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਰੁੱਕਾ ਉਹਨੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਇਹ ਕਰਬਲਾ ਜਾਈ ਉੱਥੇ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਹੁਸੈਨ ਉਹਨੂੰ ਮੇਰਾ ਰੁੱਕਾ ਦੇ ਦੇਣ ਆਖਾ ਇਹ ਰੁੱਕਾ ਲਓ ਇਮਾਮ ਨੇ ਕੰਬਦੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਦਾ ਰੁੱਕਾ ਬੜੇ ਖੋਲਿਆ ਰੁੱਕਾ ਖੋਲਿਆ ਲਿਖਿਆ ਬਾਬਾ ਸੁਗਰਾਬਾ ਸਲਾਮ ਬਾਬਾ ਇੱਥੇ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਬਾਬਾ ਸੁਗਰਾ ਉਦਾਸ ਬਾਬਾ ਛੇਤੀ ਆ ਜਾਓ ਵੀਰ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਉਦਾਸ ਵੀਰਾ ਇਹ ਛੇਤੀ ਆ ਜਾ ਨੀ ਸਕੀਨਾ ਹੁਣ ਤੇ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਲੱਗ ਗਿਆ ਏ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੱਗਦਾ ਹੁਣ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਨੂੰ ਖਿਡਾਉਂਦੀ ਹੋਵੇਂਗੀ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਵੀਰ ਤੇਰੇ ਨਾਜ਼ ਚੁੱਕਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਚੱਚਾ ਅੱਬਾਸ ਨਾਲ ਖੇਡਦੀ ਹੋਵੇਗੀ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਰੇਗਿਸਤਾਨ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਹੋ ਗਏ ਹਜ਼ਰਾਤ ਵਜੋ ਕਰੋ ਉਹ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਾਤ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਗਏ ਹਜ਼ਰਾਤ ਆਖਿਆ ਪਾ ਮੈਂ ਤੇ ਇਹ ਸਕੀਨਾ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੁਣ ਤੇ ਬੋਲਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਪੰਗੂੜਾ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਜਦੋਂ ਵੀਰ ਆਏਗਾ ਤੇ ਉਠਾ ਕੇ ਬਾਹਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੀ ਤੇ ਨਾਜ਼ ਕਰਾਂਗੀ ਵੇਖੋ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਆ ਗਿਆ ਹਜ਼ਰਾਤ ਵਜੋ ਕਰੋ ਇਮਾਨ ਲੜਖੜਾਂ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਨਾਲ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੇ ਜਨਾਬ ਲਾਸ਼ੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਰੁੱਕਾ ਰੱਖਿਆ ਆਖਿਆ ਪੁੱਤਰਾ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਅੱਖਾਂ ਖੋਲ ਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਦਾ ਇਹ ਪੈਗਾਮ ਤੇ ਸੁਣ ਲੈ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਮੈਦਾਨ ਕਰਬਲਾ ਵਿੱਚ ਗਏ ਇਬਨ ਸਾਦ ਆਖਿਆ ਜਾਂ ਬੈਤ ਜਾਂ ਜੰਗ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਸੇ ਫਾਸਿਕ ਉਹ ਫਾਜਰ ਦੀ ਹੁਸੈਨ ਬੈਤ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਸਰ ਉਤਰ ਜਾਏਗਾ ਪਰ ਬੈਤ ਨਹੀਂ ਓਏ ਜੇ ਬੈਤ ਹੀ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਕਰ ਲਈ ਬੈਤ ਨਹੀਂ ਆਜ ਲੋਕ ਕਹਤੇ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਪਾਣੀ ਮੰਗਾ ਥਾ ਕਰਬਲਾ ਮੇਂ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਕੇ ਲੀਏ ਪਾਣੀ ਮੰਗਾ ਥਾ ਅੱਲਾ ਕੀ ਕਸਮ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹਤਾ ਹੂੰ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਪੜ ਕੇ ਦਲੀਲ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਸਕਨਾ ਜਿੰਨੇ ਜਿੰਨੇ ਪਾਣੀ ਮੰਗਿਆ ਅੱਲਾ ਉਹਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਰਵੱਈਆ ਯਾਦ ਰਹਿਣਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਆਖੀ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹਦੀਆਂ ਨੇਕੀਆਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਮਿਲਣੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਖਣੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਮਿਲਣੀਆਂ ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਾਣੀ ਮੰਗਾ ਥਾ ਕੁਰਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾਇਜ਼ ਇਸ ਤਸਕਾ ਮੂਸਾ ਲਕੌਮਿਹੀ ਫਕੁਲ ਨਦਰਿਬ ਬਿਅਸਾਕਲ ਹਜਰ ਫਨ ਫਜਰਤ ਮਿਨ ਹੁਸਨਤ ਅਸ਼ਰਤ ਆਈਨਾ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਕੌਮ ਦੇ 12 ਕਬੀਲੇ ਸਨ ਤੇ ਕੌਮ ਵੀ ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਫਰਮਾ ਬਰਦਾਰ ਨਹੀਂ ਨਾ ਫਰਮਾਨ ਕੌਮ ਆਂਦੀ ਇਹ 12 ਹੀ ਚਸ਼ਮੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਮੂਸਾ ਨੇ ਸੋਟਾ ਮਾਰਿਆ ਅੱਲਾ ਨੇ 12 ਹੀ ਅਦਾ ਕੀਤੇ ਸਮਝ ਗਏ ਹੋ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਇਸਮਾਈਲ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਮਾਂ ਪੱਥਰ ਤੇ ਲਟਾ ਕੇ 7 ਚੱਕਰ ਸਫਾ ਤੇ ਮਰਵਾ ਦੇ ਲਾਏ ਪਿਆਸ ਦੀ ਹਾਲਤ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਅੱਡੀਆਂ ਰਗੜੀਆਂ ਅੱਲਾ ਪਾਣੀ ਦਿੱਤਾ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਮਾਨ ਗਨੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਤੇ 40 ਦਿਨ ਤੱਕ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਰੋਜ਼ਾ ਪਾ ਕੇ ਚੋਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਕੇ ਅਲ ਬਦਾਇਆ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਕੇ ਤੇ ਡੋਰ
करके फरमाया इन्हां ते तेरा पानी बंद कर दिता है पर उस्मान तेरा नबी तेरे वास्ते पानी लेके आ गया। मदीने की सरजमीन पे एक शख्स है जिदा नाम है आमिर। मेरे ते तुहाडे नबी पाक ने जिंदगी च एक बारी ओदे मुंह विच अपना लुआब पाया सी एक बारी। जदों भी मदीने की बस्ती से कोई खूह कढ़दा सी ना ते थल्लों पानी नहीं सी निकलता आंदे सी आमिर नू बुला के लियाओ। वो आउंदा सी जुमले सुनी वो आउंदा सी जिथे थुकदा सी उथों चश्मा जारी हो जाए। जेड़ा जिंदगी च एक बारी मुस्तफा दा लुआब चूसे वो जिथे थुके ओनू पानी मिले। ना फरमान कौम चश्मे मंगे ते पानी मिले। उस्मान 40 दिन प्यासा रवे ते पानी लब्बे। जेड़ा 25 साल मुस्तफा दी जुबान चूसदा रहा है ओनू पानी ना लब्बे। मैं जुमले देन लगा तो मैं आखिर ते वेखना है मेरे जुमले सुन के ते तुहाडे विचों दाद केड़ा दिंदा है। अगर तुसा मेरे जुमले सुन के दाद ना दिती मैं तकरीर इत्थे ही छड्ड के टुर जाणा। तवज्जो करिया जे अली असगर नूं इमाम पाक ने करबला विच जमीन ते नहीं लटाया या लकड़ी का झूला बना के या किसी बीबी ने पकड़ लिया या किसी बच्चे पकड़ लिया थल्ले नहीं लिटाया। तुसी सोचोगे वजह की है हुसैन जानते सन पर मेरे जद्दे आला इस्माइल ने सलाम पत्थर ते प्यास की वजह तो अड्डियां तगड़ियां ते अल्लाह आपे चमचम कढ़िया ते जे अली असगर प्यास की वजह तो अज अड्डियां तगड़ दित्तियां करबला चो पानी का चश्मा जारी हो जाएगा। सानू पानी नहीं चाहिए नाने दा दीन चाहिए। फिर कहें पानी नहीं मांगा पानी मांगा है। अली असगर को लेके गए थे होया की सी फिर तुसी आखोगे शाह जी जे पानी नहीं मंगया परमल ने तीर ते मारिया सी फिर होया की लैके ते गए सड़ना। मेरे इमाम जदों कल्ले रह गए ना मैदान आपने तमाम हुज्जत वास्ते उन्हां वल मुंह करके ना कूफियां वल फरमाया है कोई मेरी मदद को आने वाला। फरिश्ते अल्लाह दी बारगाह च मालिक इजाजत दे हुसैन गैरतमंद ओदे दिल नूं मैं जानना तुहानूं नहीं सद्दिया आए दूजी वारी फिर आखे है कोई मेरी मदद को पहुंचने वाला। कोई सामने नहीं आया जिन आ गया मालिक इजाजत दे सा जाना पर मैं ना पीछे हट जाओ तुहानूं भी नहीं सद्दिया। जो तीजी बार इमाम ने आख्या ना उन्हां बंदियां विचों कोई अगे नहीं आया। हुसैन ने सोचा हुण मैं जंग करन वास्ते ही आना है ते खैमियां च जाना ते मैं मिल के ते आ जाना। आप खैमियां च गए ने हजरत उम्मे रुबाब इत्थे ते बड़े बड़े नखेड़े निकलने ना हजरत अली असगर दा दी अम्मी दा ना शहर बानो नहीं उम्मे रुबाब इत्थे जिवें कोई सुणाउंदा सी ना सुभान अल्लाह आ शेर पढ़िया जाता है शास्त हुसैन बादशाह हुसैन दी अस्त हुसैन दीने पनास्त हुसैन सरदाद नदाद दस्त दर दस्त यजीद हक्का के बिना इला इला अस्त हुसैन पढ़ी जाने हैं ते मंसूब किधर करने हैं ये ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह दा कलाम। मैं मसीते बह के आना ये ख्वाजा साहब का कलाम नहीं ये मोइनी राफजी का कलाम ख्वाजा साहब का नहीं। तुम पूछोगे शाह जी ये तुसा क्यों आख्या कि ख्वाजा साहब का नहीं ये मोइनी राफजी का है। जाओ जाके अदब दी किताबां खोल के देख लो ये कलाम तुहानू ख्वाजा साहब का नहीं मिलेगा ये मोइनी राफजी का है। क्यों यह जिहड़ी मैं उन्होंने लिखी है ना यदा तर्जमा कोई भी नहीं करता तो ना सोचता पढ़ देंदे हक्का के बिना कलमे दी बुनियाद ही हुसैन है।
कलमे की बुनियाद हुसैन है। और मैं क्या पागलो, ये ना कहा करो हक्का के बिना कहो हक्का के पक्का ला इलाहा हुसैन हुसैन कलमे की बुनियाद नहीं, बुनियाद तो रसूलुल्लाह है, हुसैन तो पक्का है, इसमें कलमे को बाकी रखना है। हुसैन तो कलमा बाकी रखने वाला है, बुनियाद रखने वाला नहीं। अरे बहुत बड़ा कुफर है जड़ा कहता है हक्का के बिना ला इलाहा इल्ला हुसैन, और वो जानता ही नहीं इसका माना क्या है। उन्होंने तो लिखना ही लिखना है, वो तो कहते हैं नबी पाक नु मन्नो ते अली दी वजह तो, मन्नो ते फातिमा दी वजह तो, मन्नो ते हुसैन दी वजह तो, नबी पाक दा अपना कोई वजूद ही नहीं। अल्लाह याज़ु बिल्ला साडे स्टेजा उत्ते भी यही हुंदा, हुसैन के नाना, ज़हरा के बाबा, हुसैन ते नबी पाक दा जिक्र किने करना है, ये पता सानू नाना जी ने, ये भी पता उन्हां दे बाप ने, पर नबी पाक दा अपना तशख्खुस किथे है? ये क्यों नहीं आखदे पर ये सारे ही नबी दी वजह तो, नबी है सन ते तवज्जो है तुहाडी, इमामे पाक ने तवज्जो करया जे, ए गल सुन के भी फिर मैं तुहाडे कोल दाद लैणी है। जदों हजरत उमर बाब ने हजरत अली असगर रोंदा पिया तड़पदा पिया तड़प रहे हजरत इमाम अली मकाम ने दौड़ के दाखिल हो गया, आख्या उमर बाब खैर है, आख्या आका हुसैन ने तुसी संभाल सकते हो मेरे को नहीं संभलता, आख्या उमर बाब की होया ये क्यों पिया तड़पदा, जुमले इथों सुनने नहीं, इथों सुन दिल की तख्ती ते लिखने नहीं। उम्मेर बाब कहन लगी आका हुसैन जदों तुसा पहली बारी आख्या सी ना है कोई मेरी मदद नूं आउण वाला, इन्ने पंगूड़े च अपनियां लत्तां ते बाहां हलाईयां सन, आज लोग दीन के साथ ये खलवाड़ करते हैं, पानी मांगा था उनके लिए, अल्लाह की कसम उठा के कहता हूँ, दूसरे जुमले सुनो, अख्या जो तुसा दूसरी बारी आख्या है कोई मेरी मदद को पहुंचने वाला, मेरे अली असगर ने चीख मारी, जो त्रीजी बारी आख्या मेरा अली असगर उदो तो लैके हुण तक तड़प रहा और इनू चैन नहीं सुकून नहीं, हुसैन पकड़ के सीने ना ला के फरमाया करबला में मेरा असगर भी आज अकबर नजर आ रहा है, आज ये मेरा मददगार बेटा बन के आ गया, ये मेरा बेटा अकबर है। मेरे इमाम ने अली असगर ने चुकिया कूफियों के सामने जाके मेरे इमाम ने हट करके कपड़ा चेहरे पर फरमाया ये ना सोचना मेरा अली असगर पानी के लिए रोता है, अल्लाह अकबर अगर पानी के लिए रोता तो सांस को बंद हुआ था, ये सांस को रोता, पानी के लिए रोता तो आठ को रोता, पानी के लिए रोता तो नौ को रोता, आज क्यों रोया, आज क्यों रोया, सांस को पानी बंद किया था, ये सांस को नहीं रोया, आठ को नहीं रोया, नौ को नहीं रोया, आज दस को क्यों रोया, और कूफियों इसलिए रोया है कि ये क्या रहा है, बाबा जहां चचा अब्बास शहीद हो गए, अली अकबर शहीद हो गए, मौला मोहम्मद चले गए, काश अचानक मेरे बाजुओं में ताकत होती, आज करबला में नामे के दीन पर कुर्बान हो जा, आज मैं भी लड़ के कुर्बान हो जा।
फिर हुरमर ने तीर लगाया था। ये तो मेरे इमाम ने जिस्म पे 114 जख्म आए, मेरे इमाम ने जड़े लोग कहते हैं पर हाथ पा लिया तो बीबियां ना जी कर दिता, बकवास करते हैं ये सारे। इमाम अली मकाम के जिस्म पे जख्म लगे तो इमाम ने आख्या मालिका अगर पर्दादार बीबियां दमिश्क ना जान क्या तेरा दीन नहीं बचता, अगर दमिश्क ना जान ते मालिका तेरा दीन नहीं बचता। फरमाया हुसैन खोल के गल कर जड़ी करना चाहना, आख्या मालिका बेगैरत ने बेहया ने परदे दा हया ना करनगे बीबियां दी बेहुरमती ना करन। आख्या हुसैन इना दमिश्क जाने ते दीन बचने, फरमाया ओदा फिक्र तू ना कर तिलावत करेगा मैं सारे नजर किसी बगैर जुलत नहीं बढ़े। असी जिक्र हुसैन बड़ा करने, अल्लाह सानू फिक्र हुसैन करन दी दो। नमाज़े मोहब्बत दा की राज दसा, नहीं वेखी तू तीरां दी छां थले पढ़ के, है सौखा कलाम अल्लाह बिस्तर ते पढ़ना, है मुश्किल पढ़न नोक नेजे ते चढ़ के। हुसैन वो है जिसने नेजे की नोक पे कुरान पढ़ा, और हमें भी कुरान के साथ मोहब्बत करनी चाहिए अगर हम हुसैनी हैं। एक गल देने च रख लो, इमाम पाक ईद की मुखालफत क्यों की सी कि वह बेनमाजी सी, जानी सी, शराबी सी, दीन दियां हद्दां तोड़न वाला सी। असां वेखना अगर असी हुसैनी हाँ इन्हां विचों कोई अमल साढ़े विच ते नहीं, तवज्जो है तुहाडी कि अगर ते असी हुसैनी हाँ नारा मारना ते क्या इन्हां अमाल विचों जिदे तू हुसैन नफरत कीती क्या साढ़े विच ते ओह अमल नहीं? अगर साढ़े विच ओह अमल है ते सानू कोशिश करनी चाहीदी है असी उस अमल नू दूर करिए ते नेकी वाले पासे आ जाइए। जड़े कहंदे ना यज़ीद रज़ी अल्लाह उनको रहने दो उनके पास, मैं ते मस्जिद च बह के दुआ करना। मालिका भावें गुनाहगार हाँ ते भावें बदअमाल हाँ ते भावें सज़ाकार हाँ, क़यामत वाले दिन सानू हुसैन दे नौकरां चों उठाई, जो यजीद वाले हैं उसको वहां रख, लेकिन सानू हुसैन दे नौकरां चों उठाई। आखिरी गल ते तकरीर मुक गई, यजीद दे 15 पुत्र ते 5 धीआं सन, यजीद 15 पुत्र ते 5 धीआं, अल्लाह ने एक दी भी नस्ल नहीं चलन दी, ते हुसैन दा एको ही बीमार सी। हाय ते जिस इलाके च जाओगे, जिस मुल्क च जाओगे, जिस कोने ते जाओगे, जिस शहर च जाओगे, तुहानू उत्थे हुसैन दे पुत्र नजर आ जाणगे। ये है कत्ले हुसैन, असल में मर गए यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। आखिर दावा यानी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।